आज हमने रिपेयर किया है एक ये ट्रॉली स्पीकर। ये एक छोटा स्पीकर है। अगर मैं नीचे आपको दिखा रहा हूँ तो इसमें अंदर एक 12 इंची का मिड रेंज और एक हाइज यहाँ पर ऊपर लगी हुई है, आप देख सकते हो। इसके अंदर ये सीरीज़ के अंदर एक रेजिस्टेंस और एक कैपेसिटर लगाया हुआ है। इसके अलावा जो इसकी बैटरी है काफ़ी पुरानी हो चुकी है, तो ये जब बैटरी पे चलता है तो आवाज़ कट कट के आती है। और क्लास डी एम्पलीफायर में ये होता है कि अगर उसको करंट पूरा ना मिले तो वहाँ पे आवाज़ कट कट के आने लगती है, ब्रेक होके आने लगती है। अब उसके बाद बात करते हैं, इसके अंदर साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा था, तो इसलिए हमने इसके जब वॉल्यूम चेक किए तो हमें इसके टोन ख़राब मिले। ये 3 टोन हैं जो कि हमने नए लगा दिए हैं। पहले इसके अंदर ये वाले टोन लगे हुए थे, सेम हमने APAI के ही लगाए हैं। तीनों टोन आप देख सकते हो। बस फ़र्क इतना है, ये पहले एक डुअल टोन लगा हुआ था, तो ये भी हमने सिंगल टोन लगा दिया है, क्योंकि इसकी भी 3 पिनें जो हैं वो ग्राउंड हो रखी हैं। अगर मैं आपको दिखा पाऊँ तो यहाँ पर आप ये बैक साइड की देख रहे हो कि ये जो 3 पिन है ये तीनों ही ग्राउंड है, तो डुअल लगाने का कोई सेंस बनता नहीं है, तो इसलिए हमने सिंगल टोन ही इसमें अंदर लगा दिया है। टोन हमने क्यों चेंज किया है, क्योंकि इसके अंदर आवाज़ नहीं आ रही थी, बहुत माइनर सी, बहुत ही हल्की आवाज़ इसके अंदर आ रही थी, तो हमें टोन ख़राब मिले, हमने वो चेंज कर दिए। बाकी आपका कोई डाउट या सजेशन रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि इसके अंदर साउंड आईसी जो लगी हुई है वो TPA 3110 आप देख सकते हो। ब्रिज मोड में ये लगी हुई है, क्योंकि नीचे मैंने आपको बताया था कि 12 इंची का मिड लगा हुआ है और एक हाइज लगा हुआ है, तो उसको काफ़ी पावर चाहिए, तो ब्रिज बना करके तब इन्होंने जो है कनेक्ट किया हुआ है। सिंगल पेयर है, मोनो जो है ये चलता है। बाकी एक ये आईसी है एक्स मार्क की, आप देख सकते हो। अगर फिर भी आपका कोई डाउट या सजेशन रहता है तो कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।